प्रखर को एग्जीबिशंस का, नई नई सजावटी चीजों का बहुत शौक था। एक ऐसे ही एग्जीबिशन में आज प्रखर को कई सारी चीजों में से एक बेहद ही खूबसूरत सा लकड़ी के टुकड़ों से सजा कुछ दिखाई दिया। दूर से समझ नहीं आया तो करीब जाकर देखा तो पाया कि कुछ खास नहीं, एक जिक्सॉ पजल था। लकड़ी के टुकड़ों को तराश कर बड़ी ही खूबसूरती से बनाया गया था इसे, जिसे देखते ही उस पे प्रखर का दिल आ गया। बाइक्स, गैजेट्स और ऐसी एग्जीबिशंस में से कई सारी खरीदी हुई चीजें प्रखर के पहाड़ी के ऊपर बने घर में सजी हुई थी। घर पहुंचकर प्रखर ने बॉक्स खोला, जिक्सॉ पजल के सारे टुकड़े एक एक करके टेबल पे बिखेरे और उनको सजाना शुरू कर दिया। सारे टुकड़े जोड़ते जोड़ते उसके चेहरे पर हैरानी सी आती जा रही थी और कुछ टुकड़ों को जोड़ते ही हैरानी से उसकी आंखें फैल गईं, क्योंकि पजल में बिल्कुल प्रखर की तरह सोफे पे बैठा कोई इंसान बना हुआ था। प्रखर 1 मिनट को रुका और बचे खुचे टुकड़े जोड़ने लगा और फिर से हैरानी ही उसके हाथ आई, क्योंकि पजल में भी सोफे के पीछे एक खिड़की थी और प्रखर के भी ठीक पीछे एक खिड़की थी और पजल वाली उस खिड़की पर एक औरत खड़ी थी। प्रखर तुरंत पीछे मुड़ा और खिड़की देखी। उसके बाद मुस्कुराते हुए एक राहत की सांस ली और उठकर खिड़की बंद करने गया। फर्श लकड़ी का बना हुआ था जो हर एक कदम के साथ चरमरा रहा था। प्रखर ने खिड़की के पलड़े खींचकर उसे बंद किया और वापस सोफे पे जाने को पलटा ही था जब एक पल को प्रखर बुरी तरह से घबरा गया, लेकिन फिर अगले ही पल खुद पे ही हंसता हुआ उसने वापस खिड़की को खींचकर बंद किया। दिन भर की थकान कुछ ज्यादा ही थी आज, तो चरमराती हुई लकड़ी की सीढ़ियों पे चढ़ता हुआ ऊपर अपने कमरे में गया और नहा के लेटा तो लगभग उसे तुरंत ही नींद आ गई। नींद गहरी तो थी, लेकिन गहरी नींद में भी एक आवाज, पहाड़ों के सन्नाटे में ऐसी सुनाई दे रही थी कि अपने आप गहरी नींद से आंख खुल गई। जरूर कोई चोर घुस आया है। प्रखर बेहद अमीर था, इसलिए मशहूर भी था उस छोटी सी जगह पर। वो चुपचाप दबे पांव बिना कोई आवाज किए उठा और पलंग से उतरकर अपने कमरे के दरवाजे तक गया। पहले वो जिक्सॉ पजल और फिर ये। प्रखर बिना कोई आवाज किए अपने घुटनों पर बैठा और झुक के दरवाजे के नीचे से देखने की कोशिश करने लगा कि बाहर क्या हो रहा था। जो कोई भी था वो बिल्कुल आराम से बेखौफ ऊपर चढ़ रहा था और अब अंदर से बिल्कुल अंधेरे कमरे के ठीक सामने दरवाजे के बाहर प्रखर को परछाई देखकर समझ आ रहा था कि एक जोड़ी पैर आकर रुके और घूमकर दरवाजे की ओर घूम गए।
फिर घबराहट में उठा और दरवाजे की खिटखनी लगाई। प्रखर वापस पलटकर हाथ में खुद की हिफाजत के लिए कुछ ढूंढ ही रहा था जब दरवाजे की खिटखनी अपने आप घूमी और फिर दरवाजा जोर की आवाज के साथ अपने आप खुल गया। प्रखर इस वक्त इतनी बुरी तरह डरा घबराया था कि वो हिल भी नहीं पा रहा था। पसीने से इस ठंड में भी बदन तरबतर था। प्रखर बस अंधेरे में देखने की कोशिश कर रहा था कि अगर कोई है तो किधर है, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था। और फिर एक के बाद एक कदम धीमे धीमे आगे बढ़े। प्रखर के पूरे बदन पे जैसे इस वक्त सांप रेंग रहे थे। प्रखर ना ही हिल पा रहा था और ना ही वो पूरी ताकत लगाकर चीख पा रहा था। धड़कन भी ऐसी थी जैसे कुछ ही देर में उसका दिल सीने से फटकर बाहर निकल आता। खून नसों में उबलता हुआ गुजर रहा था और वो कदमों की आवाज उसके ठीक सामने से होती हुई दीवार तक गई और फिर खिड़की खोलकर जैसे कोई बाहर घुल गया। इस आवाज के होते ही प्रखर ऐसे उठा जैसे कबूतर बिल्ली के पंजे से छूटता हो। उछलकर प्रखर स्विच बोर्ड तक गया और कमरे की बत्ती जलाने पर देखा कि कमरा तो खाली ही पड़ा था। बाहर झांका तो वहां भी कोई नहीं दिखा। प्रखर की जैसे जान में जान आ गई थी। उसने राहत की सांस तो ली, लेकिन एक घबराहट अभी भी थी जिसकी वजह से नींद दोबारा नहीं आ रही थी उसे। तकरीबन 2 घंटे प्रखर ऐसे ही बैठा रहा। जब दोबारा और कुछ नहीं हुआ तो प्रखर की थोड़ी हिम्मत लौटी। वो वापस नीचे ड्राइंग रूम में गया। पता नहीं क्या सूझा कि उसने जिक्सॉ पजल के टुकड़े उठाए और एक प्लास्टिक बैग में उन्हें भरकर खिड़की के बाहर पूरी ताकत से फेंक दिया। पूरी रात उसकी जागते हुए ही लेकिन आराम से कटी, क्योंकि उसके बाद उस रात और कुछ भी नहीं हुआ। अगले दिन आराम से प्रखर अपने ऑफिस गया। काम धाम सब कुछ आराम से हुआ। उसे कोई दिक्कत भी नहीं हुई। हालांकि रात को हुए वाकये ने प्रखर को बुरी तरह से झकझोर रखा था। आज इसलिए काम भी जल्दी ही खत्म कर दिया उसने। कल रात की घटना के कारण घर जाने में प्रखर को थोड़ी हिचकिचाहट और घबराहट थी, लेकिन घर तो घर था। जाए तो आदमी जाए कहां। अपनी महंगी क्रूजर बाइक स्टार्ट करके प्रखर घाटी के रास्तों से होता हुआ पहाड़ी पे चढ़ने ही वाला था जब अचानक ही एक बूढ़ी औरत पता नहीं कहां से सामने से रास्ता पार करती हुई सामने आ गई। सही वक्त पे बाइक रोक दी थी तो एक हादसा होते होते रह गया। राहत भरी एक सांस लेकर बूढ़ी औरत को जाता हुआ देख प्रखर ने अपनी बाइक स्टार्ट की और पहाड़ी पर चढ़ गया। ठंडी हवाओं से प्रखर पिछली रात हुए वाकये को कुछ वक्त के लिए भूला ही था जब एक बार फिर से प्रखर की आंखें हैरानी
गया और सीधा अपने घर आकर ही रुका और तुरंत ताला खोलकर अंदर आया। घर में घुसकर उसने सबसे पहले सारी खिड़कियां बंद की और ऊपर के कमरे की खिड़कियां बंद करने को जैसे ही सीढ़ियों के पास गया तो वही बूढ़ी औरत उसके सामने सीढ़ी पर ऊपर बैठी हुई थी। कोई भी होता तो घर के अंदर नहीं रुकता। प्रखर वहीं से दौड़ा और कुछ ही कदम फेंककर सीधे खिड़की से घर के बाहर कूद गया। कुछ खरोंचें आई थी बदन पे, लेकिन सर जाकर सीधा लकड़ी के कुछ टुकड़ों से टकराया। उठकर प्रखर अपना माथा पकड़े हुए था कि उसने देखा उसका सर जिस लकड़ी के छोटे से गट्ठर से टकराया था वो वही जिक्सॉ पजल था। प्रखर हैरानी से उसे देख ही रहा था जब उसके कानों में एक आवाज ने कहा, जल्दी बनाओ वरना तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू। बाहर लगी स्ट्रीट लैंप की रोशनी में किसी तरह देखते देखते प्रखर ने जल्दी जल्दी वो पूरा पजल एक एक करके टुकड़े जोड़ जोड़ के पूरा किया और पूरा करते ही उसकी आंखें एक बार फिर हैरानी से फैल गईं, क्योंकि इस बार पजल को जोड़ने पर उसे झाड़ के पास बैठा एक आदमी दिखा और पीछे मकान की खिड़की पर एक औरत। प्रखर ने सामने झाड़ देखा और फिर डरते डरते पीछे पलटा तो उसी का मकान था जिसके ऊपर के कमरे की खिड़की पर वही बूढ़ी औरत खड़ी थी। प्रखर को पता नहीं क्या सूझा। वो किसी शरीफ बच्चे की तरह बिना इधर उधर देखे सीधा अपने घर के दरवाजे तक गया और दरवाजे को बड़े अदब के साथ खोलकर खड़ा हो गया। कदमों की आहट ऊपर वाले कमरे से नीचे की ओर आनी शुरू हुई। एक के बाद एक सीढ़ियों से होती हुई कदमों की आहट नीचे तक आई और फर्श की चरमराती लकड़ियां बता रही थी कि जिसके भी कदम थे वो घर के बाहर जाके ही रुके। प्रखर जैसे अचानक किसी गहरी बेहोशी से जागा। वो घबराकर घर के अंदर चला गया और उसके घर का दरवाजा अपने आप बंद हो गया। प्रखर काफी देर तक वहीं ड्राइंग रूम में ही बैठा रहा और फिर पता नहीं कब उसकी आंख लग गई। अगले कुछ दिन आराम से तो कटे, लेकिन इतना कुछ अगर किसी के साथ हो जाए तो घबराहट जैसी होनी चाहिए वैसी ही प्रखर के दिल में भी थी। धीरे धीरे सब ठीक हो गया और प्रखर की घबराहट भी निकल गई। एक रात प्रखर रात का खाना बना रहा था और खाना बनाते बनाते कुछ मसाले इधर उधर ढूंढ रहा था जब प्रखर की ठीक हो चुकी जिंदगी में एक बार फिर अचानक वही घबराहट लौट रही थी। एक बार फिर ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने पैरों में बेड़ियां बांध दी हैं। हिलना डुलना तो दूर की बात थी, सांस भी बड़ी मुश्किल से ही आ रही थी। प्रखर इससे अब और भागना नहीं चाह रहा था। उसने एक झटके
ऊपर बनी वो ड्रॉर खोली तो अंदर वही जिक्सॉ पजल रखी थी। उसे उतारकर सामने रखा तो कान में फिर से वही आवाज बोली, जल्दी बनाओ वरना तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू। प्रखर बड़ी अजीब सी डरी हुई निगाहों से कुछ देर तक उसे बस देखता रहा और फिर उसे किनारे रखकर प्रखर वापस खाना बनाने लग गया कि चाहे जो हो जाए वो डरेगा नहीं। नुकसान तो कुछ पहुंचाया नहीं था उसने अभी तक। प्रखर ने वापस कढ़ाई को हाथ लगाया ही था कि पता नहीं कैसे कढ़ाई उछली और गर्मा गर्म खौलता हुआ तेल प्रखर के हाथों को चला गया। प्रखर ने तुरंत सिंक का नल खोला और हाथ को बहते पानी के नीचे डाल दिया, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था? ठंडे पानी से जलन और पूरी तरह से होने लगी। प्रखर ने तुरंत ही पजल उठाया और उसे बनाने लगा। जैसे ही पजल बनी तो उसने पजल की तस्वीर में देखा दीवार के एक आईने में एक औरत दिखाई दे रही थी। तुरंत पीछे पलट के प्रखर ने देखा कि उसकी दीवार पर लगे शीशे में वही बूढ़ी औरत दिख रही थी और वो ऐसे शीशे के अंदर से शीशे को बार बार मार रही थी जैसे वो शीशे में चली तो गई थी लेकिन बाहर नहीं आ पा रही थी। प्रखर ने इधर उधर देखा और जब कुछ नहीं सूझा तो उसने पास पड़ा हुआ डंडा उठाया और प्रखर के शीशे को तोड़ते ही वैसी ही कदमों की आवाज एक बार फिर घर से बाहर चली गई और दरवाजा अपने आप बंद हो गया। प्रखर के हाथ का गर्म तेल से हुआ जख्म अचानक अपने आप ठीक हो गया। दाग सा बन गया था लेकिन कोई जलन या दर्द नहीं था। जिंदगी फिर से अपने ढर्रे पर आ चुकी थी। सब कुछ ठीक था। एक बार फिर से जैसे ही घबराहट और डर प्रखर के दिल से निकल चुका था तो एक रात जब प्रखर बेफिक्र होकर सो रहा था तब प्रखर को नींद में सुनाई तो दिया पर वो बस एक करवट लेकर पलट गया। खटखटाना भी एक पल को रुका लेकिन जब प्रखर हिला डोला नहीं तो दोबारा। इस बार प्रखर आंखों में खौफ और माथे पर पसीने लिए हुए जागा, उठकर बैठा सुनने के लिए कि उसने सही सुना या उसका पलंग जोर जोर से हिलने लगा। प्रखर एक छलांग मारकर पलंग से नीचे उतरा और अपने बॉक्स पलंग को एक झटके से खोला तो अंदर जो था उसे देखकर फिर से उसके बदन पर सांप रेंगने वाला एहसास उसे सुन कर गया। प्रखर के सामने वही जिक्सॉ पजल बॉक्स बिस्तर के नीचे पड़ा था और आखिरी बार ये जिक्सॉ पजल प्रखर ने ड्राइंग रूम में देखा था। तभी उसके कानों में एक आवाज फिर से आई, जल्दी बनाओ वरना तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू। प्रखर ने आंखों में आंसू लिए हुए चिल्लाते हुए कहा, भाड़ में जाओ तुम, नहीं बनाऊंगा मैं। देखता हूं आज क्या कर लोगी तुम। जिंदगी भर तुम्हारा गुलाम बन के रहूंगा क्या?
कह के प्रखर सीधे किसी रूठे हुए बच्चे की तरह घर से निकलने को हुआ तो दरवाजा खोलते ही प्रखर के गुस्से के आंसू खौफ और जिंदगी की भीख मांगने वाले आंसुओं में बदल गई, क्योंकि वही बूढ़ी औरत अपने घुटनों और कोहनियों के बल किसी जानवर की तरह रेंगती हुई सीढ़ियों से ऊपर कमरे की तरफ आ रही थी। आज भी घाटी के लोग बताते हैं कि उस रात पहाड़ी के ऊपर के मकान से साहिब के चीखने की इतनी तेज आवाज इतनी तेजी से आई थी कि पहाड़ी इलाका भी थर्रा गया था। और उसके बाद से ही ओरी घाटी में कभी भी कहीं भी किसी के भी घर कोई मौत होती है या कोई भी अनहोनी होती है तो एक रात पहले घर के आसपास कहीं न कहीं एक पागल फटे कपड़ों, उलझे बालों और बढ़ी हुई दाढ़ी में सड़क पे कुछ लकड़ी के टुकड़े जोड़ता हुआ कुछ बनाने की कोशिश करता हुआ दिखता है। तो गाइस, कैसी है आपको लगी मेरी हॉरर नाइट यूट्यूब चैनल की स्टोरी? अगर आपको ऐसी स्टोरी और चाहिए तो मेरे चैनल खूनी मंडे को खूनी नाइट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू।